ભારતીય નાગરિકો સાથે અમાનવીય કૃત્ય કરવાના વિરોધમાં દેખાવ સૂત્રોચ્ચાર નો કાર્યક્રમ ગાંધી ચેન્ડિયા માર્ગે કરવામાં આવશે અમેરિકાથી ડિપોર્ટ કરવામાં આવેલા ભારતીયોને હથકડી બાંધીને ભારત પરત લાવવામાં આવ્યા હતા भारतीय नागरिकों ने हाथकड़ी बांधी देखा सूत्रों चार समय सर स्वामी विवेकानंद प्रतिमा पास टाउन होल ब्रिज अमदावाद हिम्मत सिंह पटेल प्रमुख अमदावाद शहर कांग्रेस समिति सहजाद खान पठान नेता अमदावाद कॉर्पोरेशन कांग्रेस को ये श्री श्री नरेंद्र मोदी साहब से कि भी और भी नागरिक आएँगे क्योंकि तो बाकी के सभी नागरिक भी इसी तरीके से हथकड़ियों में बंधे हुए पैरों में बेरिया जकड़े हुए और कमर में चेनों से बंधे हुए आएँगे और जब एक बार उन्होंने इस तरीके से भेजा है तो बाकी नागरिकों को किस तरह से भेजेंगे? यहां पर आज हमारे देश के प्रधानमंत्री का फर्ज नहीं बनता कि देश की गरिमा देश की इज्जत और देश का मान सम्मान बना रहे तो वो अमेरिका से बात करे और हमारे विदेश मंत्री बात करे बहुत दुख के साथ कहना पड़ता है कि हमारे विदेश मंत्री जयशंकर कहते हैं कि ये तो पॉलिसी है और इस पॉलिसी के तहत ऐसा ही होता है परंतु तो मैं पूछना चाहती हूं कांग्रेस पूछती है कि ब्राजील मेक्सिको, कोलंबिया किस देश के नागरिकों को भी तो डिपोर्ट किया गया परंतु तो इन देश के नागरिकों के जो राष्ट्रपति है वो खुद अपने विमान भेजे हैं और उनके विमान से यहाँ पर लाया गया हवाई जहाज से और उनके अपने देश में सबसे साथ गया है तो हमारे जो बाकी के नागरिक है उनका क्या होगा इसी बात से हम लोग चिंतित है और ये प्रश्न तो अब नरेंद्र मोदी को ही सॉल्व करना पड़ेगा जी बहुत बहुत धन्यवाद हमारे इलाके के धारा सभ्य काउंसिलर और जिन्होंने पूरे अहमदाबाद की कमान संभाली थी मेयर भी रह चुके आज वो धरना पर अपने हाथों पर जिस तरह आदेश के बनाकर अमेरिका उठे आज ये स्वयं आप देख सकते हैं खुद अपने आप से हथकड़ी लगाकर खड़े हैं आप क्या कहेंगे सर इसके बारे में देखिए हिंदुस्तान के अंदर जिस थी घटना पहली घटना આ ઘટની છે આ પહેલી વખત નાગરિકો ગયા હોય ખાવાનું ના હોય એમને માંસાહાર પીરસવામાં આવે ડિટેન્શન સેન્ટરની ની અંદર ટોર્ચર કરવાની અંદર આવે કરતી ઠંડીની અંદર રાત્રે એ લોકોને ઉઠાડી ઉઠાડી ઠંડા પાણીથી નવડવામાં આવે એટલે અમાનુષી અત્યાચાર ગુજાર્યો છે

અમે કાલે એક નો ઇન્ટરવ્યુ આવ્યો છે ગુજરાતી ડિગ્રી એ બહુ ત્યાંની જે આપી જે કહી છે આપણે આપડે સામાન્ય ઊભા થઈ જાય મારું છું આ દેશ માટે એક શરમજના છે જવાબ આપીને એનો શોખે